टाइगर रैप्टा, जैक अटैक और नाइटमेयर। साउथ अफ्रीकन टीम में लड़ेंगे ब्लैकस्मिथ, अनंजी, किलिमंजारो और क्वाइटो के। क्या नजारा है! इतने खतरनाक मैच के लिए ये चार जाबाज खुशी खुशी रिंग में घुस रहे हैं। जैक अटैक, यहाँ के हीरो टाइगर रैप्टा और नाइटमेयर जो अब किसी का मोहताज नहीं। ये है हिंदुस्तान की टीम। क्या शानदार टीम इकट्ठा हुई है। हर दिल अजीज टाइगर रैप्टा। ये नजारा कितना अजीबोगरीब है। नाइटमेयर हिंदुस्तान की टीम में हिंदुस्तानी फाइटर्स के साथ लड़ रहे हैं और ये खुद उनकी मर्जी थी कि वो लड़। वाह वाह, आज मजा आया। दुनिया देख रही है। ये है रेडी प्रेजेंट्स 100%। चार चौकोर लड़ाई शुरू हो चुकी है। ब्लैकस्मिथ, टाइगर रैप्टा, ये टाइगर अभी शुरू नहीं हुई है। आज अब सैलाब आएगा, सैलाब आएगा। ब्लैकस्मिथ क्या कर रहे हैं उसके ये लो टैग। ताली मिल चुकी है ब्लैकस्मिथ से क्वाइटो की तरफ। ब्लैकस्मिथ को बाहर करने का आदेश और क्वाइटो अब शुरू कर रहा है टाइगर की मरम्मत का सिलसिला। ये हैंड पंप शॉट, क्वाइटो की औलाद मुंह पर, पीठ पर। यहां इस वक्त रिंग के आगे पीछे हर वो योद्धा खड़ा है चैंपियनशिप बेल्ट के लिए लड़ना चाहता था, क्योंकि नहीं लड़ सकता है। तो आज अपनी खुन्नस अपने दुश्मन पे निकालने वाला है। फिलहाल टाइगर रैप्टा मार खा रहे थे, लेकिन लगता है अब वो थक गए मार खाते खाते। हीरो कुछ देर तक हीरोइन, सास ससुर, विलेन, कॉमेडियन के डायलॉग सुन सकता है। तीसरी रस्सी पर चढ़ गए। मैंने तो सोचा ये उसे पकड़कर ऊपर से फेंकेगा, लेकिन नहीं, उन्होंने सिर्फ ऐसे सीट कर ऊपर से फेंका और मुंह के पल। अब ये ताली मिल चुकी है डेंजर में। संग्राम को पूरी तरह मारने की सजा तो इसे ऊपर से मिल गई। याद होगा 100% के इतिहास में इतनी जल्दी कोई मैच खत्म नहीं हुआ जिस तरह से क्वाइटो का काम तमाम किया। अनंजी पूरे जोश और होश से अंदर आए हैं। डेंजर अन्ना को आकर जोरों से पीठ पर पटका है। देख सकते हैं किस तरह से वो अपनी पीठ पर हाथ रखे हुए है। तो ये एग्जीबिशन मैच, लेकिन यहाँ पर हर बार असली है। बहुत अच्छे अन्ना, बहुत अच्छे। एक टांग अनंजी की गिरफ्त में था, लेकिन उड़कर वो क्या लात मारी। और ये देखिए ताली मिलने पर जैक अटैक क्या धुलाई कर रहे हैं लायन ऑफ अफ्रीका की। लायन ऑफ अफ्रीका अफ्रीका का चूहा बन चुका है। माय गॉड, ये जैक में क्या बुद्धि, क्या ताकत। अरे बाप रे बाप, माइंड ब्लोइंग यार। ये फाइटर, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि ये इंडिया से आए वो कुश्तीबाज रेसलर है। अरे ये चैंपियनशिप फाइट का दिन नहीं होता तो आगे क्या क्या फाइट्स देखने को मिलती यार। हाइट डिफरेंस, साइज डिफरेंस देखिए दोनों का, फिर भी धो रहा है उसे धोबी के कुत्ते की तरह। तो देखिए दोनों बॉक्सर्स की तरह धार धार एक दूसरे को मार रहे, लेकिन अब उसका हथौड़ा जैसा हाथ जैक को थोड़ा सा हिला चुका है। बहुत अच्छे। अरे माइंड ब्लोइंग, बाप रे, ये जैक अब नहीं जैक है ना, ये ब्लैकस्मिथ औकात में रहना। मैं तो कहता हूं नाइटमेयर को छोड़ दो इनके ऊपर। हो जबड़ा तोड़ मुक्का अनंजी, व्हाट झाला?
मार खाने के बावजूद अनंजी दूसरी रस्सी से छलांग मारकर उल्टी तरफ जैक पर हवाई हमला, बहुत अच्छे। अब ज्वालामुखी फटकर रिंग के अंदर, अब जैक का क्या हशर होगा। किसी भी फाइटर को उठाना किलिमंजारो के लिए बाएं हाथ का काम है, बाएं हाथ से उठाता है, दाएं हाथ से मारता है। जैक हट जा, भाई तेरी शामत किलिमंजारो। मैं यहां से साउंड इफेक्ट दे रहा हूं, हिंदी फिल्मों में ऐसे होता है ना। मेरी साउंड इफेक्ट्स की धज्जियां हो गई। नाइटमेयर, कहीं किलिमंजारो तेरा नाइटमेयर तो नहीं? मैं तो कहता हूं और किसी चीज के लिए नहीं तो चैंपियनशिप मैच के लिए इस रिंग को सुरक्षित रहने दीजिए। ये ऐसे पहाड़, ये सांड इस पर गिरेंगे इस तरह तो रिंग टूट जाएगा। बेरहम इसका बीच का नाम है क्या? किली बेरहम मंजारो। अब देखिए बाकी लुक्कों ने उसे पकड़ लिया है और उसकी धुलाई। डेंजर अन्ना डोसा को जलते हुए, ईशा की तोहमत होते हुए देख और अपने साथी की बेइज्जती होते हुए देख, नहीं सहन कर सकता डेंजर अन्ना। कंधे से नाइटमेयर के पेट में अब आए हैं ब्लैकस्मिथ, नाइटमेयर के खिलाफ। नाइटमेयर एक्चुअली उसके मूवमेंट्स, उसकी रिएक्शन बहुत धीरे से होती है। जाग जा भाई, ये सपनों वाला फाइट नहीं है, तू हकीकत का नाइटमेयर है। अपना चेहरा आईने में देख, मेरी आंखों को यकीन नहीं हो रहा, नाइटमेयर ने ड्रॉप किक दी। क्वाइटो किड अंदर अपने मार्शल आर्ट्स की किक्स, ऐसे लग रहा था कि अभी नाइटमेयर का बढ़िया जो है रिंग के बाहर चला जाता, सर थर से अलग। इसे ताली ये देखिए, ये तो बिल्कुल सड़क छाप राड़ा है, एकदम गुंडागर्दी वाला, रेसलिंग के नाम और निशान नहीं। What goes on my mother? मैं तो आंखों देखा हाल बयां कर रहा हूं। शरद जी आइए ना, एक हाथ चाय हो जाए। ये बच्चे तो बच्चे ही रहेंगे, लड़ना वड़ना तो है नहीं, लोग अपनी आपसी खुंदस निकाल रहे हैं। शाबाश, अब टाइगर आएगा। ये हवाई हमला, एंट्री हवाई हमले से कर रहा है हमारा हीरो। वाह वाह हीरो, तुम ग्रेट हो यार। माइंड इज ब्लोइंग। पुलिंग हेयर, यस अंकल, ही पुल्ड माय हेयर आल्सो। ब्लैकस्मिथ मुझसे कंप्लेन कर रहा है। चल हवा में दे। बच्चे और बुजुर्ग यहाँ सभी मजाक कर रहे हैं। ये दंग हो चुकी है कि ऐसे कोई फाइट क्यों करता है ना? ये अलग ही प्रोग्राम पे टाइगर के नारेबाजी से यहाँ का ये जो अरीना है गूंज उठा है। चैंपियनशिप का ये सुनहरा दिन, क्या फाइट है। मैंने कहा था ना, 4 चौकोर खतरे से खाली नहीं होगा। 4 रेसलर साउथ अफ्रीका की टीम से, बहुत बढ़िया अनंजी का ये टॉर्नेडो असॉल्ट। अनंजी ने जैक से जो मार खाई थी उसका बदला ले रहा है वो डेंजर अन्ना से, और ब्लैकस्मिथ को टैग दे दी गई है। ओहो, ये उठाकर ब्लैकस्मिथ को उस पर पटक रहे। ये देखिए किलिमंजारो और अनंजी ने
ब्लैकस्मिथ को फेंक दिया है डेंजर अन्ना पर। अब ये खुला ये देखिए नाइटमेयर से बदला भी नहीं लिया जा रहा है।